गीता में कहा गया है कि भोजन से बड़ा कोई दान नहीं होता। ऐसे में अक्षय तृतीया पर अन्न का दान जरूर करें। इस दिन किसी भूखे व्यक्ति को भोजन जरूर कराएं। वहीं अक्षय तृतीया पर जौ का दान भी अत्यंत शुभ माना जाता है। कहते हैं इससे सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है और साथ ही नवग्रह भी शांत होते हैं। शास्त्रों में जौ सोने के समान माना जाता है। ऐसे में अगर आप इस दिन जौ का दान करते हैं तो ये दान आपको सोने के दान जितना शुभ फल देगा। वहीं अक्षय तृतीया पर जल का दान महापुण्य की श्रेणी में आता है। इसलिए इस शुभ दिन पर जरूरतमंद लोगों को मिट्टी के बर्तन में जल भरकर